कैसे ये टकला एक मक्खी बनकर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। दरअसल आज अमेरिका में एक बहुत बड़ा कॉन्टेस्ट हो रहा होता है जिसमें पूरी दुनिया के लोग आए होते हैं और वहां पर एक से एक बड़ा कलाकार आकर अपना टैलेंट दिखाता है और तभी उस मंच पर ये टकला भी पहुंच जाता है। तो जज इस टकले से पूछता है, बताओ तुम क्या दिखाने वाले हो। तो टकला बोलता है, मैं अपने टैलेंट से आप सबके सामने एक रियल का मक्खी बनने वाला हूँ। जिसे सुनकर सारे जज हंसने लगते हैं, लेकिन तभी वहाँ का सुपर जज बोलता है, चलो ठीक है, तुम अपना काम शुरू करो और अगर सच में तुम अपने टैलेंट से मक्खी बन जाते हो तो हम तुम्हें पूरे 10 करोड़ रुपए देंगे। इतनी बड़ी रकम सुनकर तो टकला बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है, लेकिन लास्ट में जो हुआ उसे देखकर तो आपका भी दिमाग हिल जाएगा। लेकिन यार वो देखने से पहले आप दूध और शराब में क्या पीना पसंद करोगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और याद रहे ये काम वही करेगा जो दूध को पसंद करता हो। कोई शराब पीने वाला शराबी बेवड़ा नहीं। बेवड़े कृपया वीडियो से दूरी बनाए रखें और देखो ये इतना रियल मक्खी बनकर 10 करोड़ रुपए जीत जाता